SBOB 3-in-1 steamer for cold and cough, vaporizer steamer, steam inhaler, स्किन केयर टूल। ये 3 कलर में अवेलेबल है, ब्लू, पिंक एंड ग्रीन। आप जिस कलर में चाहिए उसमें ले सकते हैं और ये बहुत ही हेल्पफुल होता है कोल्ड टाइम में। फ्री डिलीवरी है, पे ऑन डिलीवरी है, नॉन रिटर्नेबल है, टॉप ब्रांड है SBOB और ये 277 रुपीज़ का है। कलर आप कोई भी ले सकते हैं। इसका मटेरियल प्लास्टिक है, ब्रांड SBOB है, स्किन टाइप नॉर्मल है, पावर सोर्स कोडेड इलेक्ट्रिक है, प्रोडक्ट बेनिफिट कोल्ड रिलीफ है। अबाउट दिस आइटम, आप इसमें RO फिल्टर का कोई भी पानी यूज़ मत करिए जिससे स्ट्रीम जनरेशन रुक जाए और हमेशा नॉर्मल वाटर यूज़ करिए। इसमें अगर ज़रूरत पड़े तो पिंच पर सॉल्ट डाल दीजिएगा, तो अगर लो स्ट्रीम है तो हाई हो जाएगी। कस्टमर सपोर्ट नंबर इसमें मेंशन है। अगर आपको कोई फंक्शनिंग उसकी पता करनी है तो आप वहाँ पे कांटेक्ट करके गाइडेंस ले सकते हैं और आपको रिकमेंड किया जाता है ल्यू वार्म वाटर से इसे वॉश करें जिससे प्लास्टिक की महक ना आए। इसके फीचर इस प्रकार हैं। प्रीमियम क्वालिटी का है, कैपेसिटी 350 मिलीलीटर है, स्ट्रीम वेपर विद इन मिनट है, ईजी टू यूज़ एंड क्लीन है, प्लास्टिक बॉडी टू प्रिवेंट शॉक है और स्टीम इनहेलर की तरह से काम करेगा। आप इसका कॉम्बो वर्ज़न भी ले सकते हैं जिसमें 3 प्रोडक्ट एक साथ मिल जाएंगे आपको। इसमें आपको इलेक्ट्रिक केटल भी मिल जाएगी इसके साथ जो 599 की, और प्रेस भी मिल जाएगी और टोटल आपको 1499 रुपीज़ में तीनों मिल जाएंगे। आई होप कि आपको ये प्रोडक्ट पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो आप डिस्क्रिप्शन से इसका लिंक लेकर के इसको परचेज़ कर सकते हैं और मेरे सोशल मीडिया को फॉलो करिएगा। प्रेस बेल ऑल ज़रूर दबाइएगा जिससे आपको आगे का वीडियो मिलता रहे और अगर नए नए प्रोडक्ट बीच बीच में हम देते रहेंगे। लाइक, कमेंट, शेयर, सब्सक्राइब करिएगा। थैंक यू।